हेलो दोस्तों, आपका इलेक्ट्रिकल लतेंद्रा में स्वागत है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में ये जो थर्मल स्विच देख रहे हैं इसके बारे में बताऊंगा कि इसका काम क्या होता है दोस्तों, और इसको क्यों लगाया जाता है दोस्तों, और इसको कहाँ कहाँ पे यूज किया जाता है दोस्तों, और इसको कैसे चेक करते हैं दोस्तों। सारा पॉइंट आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा एक एक करके दोस्तों। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो उससे पहले दोस्तों एक आपसे रिक्वेस्ट करेंगे हम कि अभी तक मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, शेयर करो, उसके बाद से बेल आइकन पे क्लिक करो ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो ये जो थर्मल स्विच देख रहे हैं दोस्तों, ये अपना आई थिंक मे बी 50 सेल्सियस डिग्री से स्टार्ट होता होगा टेम्परेचर से दोस्तों, या मालूम नहीं। मैं ज़्यादा तो मतलब मैं देखा हूँ 50 से लेके 170 सेल्सियस तक मैं इसका देखा हूँ जो थर्मल स्विच होता है ये। उसके आगे या उसके नीचे मैं नहीं देखा हूँ, शायद आता भी होगा लेकिन मैं नहीं देखा हूँ। ये मेरे पास 60 से लेके 175 तक मेरे पास ये थर्मल स्विच है। जहाँ जैसा लगता है वहाँ पे इसको लगाना पड़ता है। ये नहीं कि जहाँ पे 60 यहाँ पे लिखा होता है, देखिए इसके ऊपर, ये नहीं कि यहाँ पे 60 लिखा है, किसी आप मशीन में से लगा रहे हैं, किसी मशीन में चेंज कर रहे हैं तो यहाँ पे 60 लिखा है, तो वहाँ पे आप ये नहीं कि 170 का लगा दें। अगर वो लगाएंगे तो फिर वहाँ पे वो नुकसान कर सकता है वो मशीन को, ठीक है। तो इसलिए इसको ध्यान में रखिए। कभी भी आप रिप्लेस करिए किसी भी चीज़ में से, आपका जैसे वेल्डिंग ओवन हो जो आप रॉड गर्म करते हैं वो हो, या जो माइक्रोवेव होता है उसमें भी लगता है ये, ओके, या आपके गैस गीजर में भी लगता है, या आपका जो भी जहाँ पे हीटर लगा होता है दोस्तों उसपे ये लगाया जाता है। ताकि ये क्या होता है दोस्तों, ये काम कैसे करता है कि देखिए, जैसे कि उसके अंदर किसी भी चीज़ के अंदर एलिमेंट होता है जहाँ पे गर्म करता है ना, जो भी सामान, जैसे माइक्रोवेव हो या ओवन हो बिल्डिंग रोड वाला, या आपका गैस गीजर हो, या और भी बहुत सारे हैं। तो मान लीजिए कि ये एलिमेंट है, ठीक है। एलिमेंट में सप्लाई देंगे तो ये क्या होगा, एलिमेंट तो ये गर्म होगा, बहुत ज़्यादा गर्म होगा, ठीक है। तो गर्म को कंट्रोल करने के लिए ये जो थर्मल स्विच है इसको लगाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे ये एलिमेंट है तो उसी के साइड में, एलिमेंट के ही आसपास में या उसके बॉडी पे लगाया जाता है कि जहाँ पे इसको गर्म का पता चले कि हाँ कितना इसके अंदर गर्म चाहिए, गर्म होना चाहिए। तो क्या होगा कि इसके अंदर जो है ना, इसके अंदर एक स्प्रिंग दिया हुआ है, मतलब ये रिले की तरह इसके अंदर है। अगर क्या होगा कि ये गर्म, इससे ज़्यादा गर्म होगा, मान लीजिए ये 85 डिग्री सेल्सियस का है ये, तो 85 टेम्परेचर से ज़्यादा होगा तो क्या होगा कि इसके अंदर का जो पॉइंट है वो हट जाएगा। तो ये क्या करेगा कि ये पावर देना, मतलब पूरा मशीन एलिमेंट को बंद कर देगा। तो उससे क्या होगा कि जो एलिमेंट गर्म होगा वो फिर थोड़ा बंद हो जाएगा। उसके बाद से फिर क्या करेगा कि जब ठंडा होगा, जब यहाँ पे ये ठंड होगा, ठीक है, ये गर्म होने के बाद ये ठंडा होगा तो ये ऑटोमेटिक क्या होगा करेगा कि ये पावर को ऑन कर देगा। तो फिर क्या होगा कि इसका जो एलिमेंट है दोस्तों वो चालू हो जाएगा, ठीक है। तो इसी के लिए इसको ये लगाया जाता है, ठीक है। इसी के लिए थर्मल स्विच को यूज किया जाता है, ओवन में हो या माइक्रोवेव हो, खाना बनाने वाला, या आपका जो गैस गीजर है उसमें भी हो। तो जहाँ भी टेम्परेचर वाला चीज़ है वहाँ पे इसको लगाया जाता है कि टेम्परेचर को मेंटेन करके रखे, उसके बाद से ज़्यादा गर्म ना हो। अगर ज़्यादा गर्म होता है तो उसका पावर ये कटिंग कर देता है। इसी के लिए दोस्तों इसको लगाया जाता है किसी भी चीज़ के अंदर, ठीक है। तो मेरे पास यही है, एक 60 से स्टार्टिंग है, 175 तक है, ठीक है। 60 है, 65 है, 70 है, ऐसे करके 5-5 पॉइंट ये ऐसे बढ़ते जाता है इसमें। ये नहीं कि 71-72 इतना नहीं आता है, 60 है, 65 ऐसे करके आता है, ये प्लस होते जाता है दोस्तों। तो दोस्तों अब चलिए, आपको बता दिया कि ये कहाँ पे इसको यूज किया जाता है। अब चलिए मैं इसको चेक करके बताता हूँ कि इसको किस तरीके से इसको चेक किया जाता है, ताकि आप भी इजीली तरीके से आप उसको चेक कर सके। अगर आपके पास इस तरीके का कोई
थर्मोस्टेट आए, थर्मो स्विच आए तो देखिए अपना ये मैं पहले सही वाला को चेक करके दिखा रहा हूँ। आपको मल्टीमीटर से भी चेक करके बताऊंगा और आपको सीरीज बोर्ड से भी चेक करके बताऊंगा, ताकि अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं हो तो सीरीज बोर्ड से भी आप इसको इजीली तरीके से इसको चेक कर सकते हैं। तो देखिए मल्टीमीटर को हमने कंटिन्यूटी पे सेट कर लिया। इसको चेक करने के लिए आपको कंटिन्यूटी पे सेट करना पड़ेगा, तभी आप इसको चेक कर पाएंगे। ओके देखिए, ओके तो देखिए अब टच करना है, तो इस पे टच करेंगे दोस्तों दोनों साइड। ये आप इधर भी कर सकते हैं या ऐसे भी कर सकते हैं, दोनों साइड करेंगे तो ये कंटिन्यूटी बताएगा। अगर नहीं बताएगा कंटिन्यूटी तो समझिए कि आपका जो थर्मोस्टेट है वो खराब हो चुका है। देखिए कंटिन्यूटी बता रहा है। देखिए शायद लाइट का प्रॉब्लम है, इसके अंदर दिख नहीं रहा है। ये देखिए, देखिए कंटिन्यूटी बता रहा है, साउंड भी आ रहा होगा आपको। ओके तो ये देखिए सही वाला है, और यहीं पे एक मेरे पास ये खराब भी है। देखिए इसको अब मैं चेक करता हूँ। ओके तो देखिए नहीं बता रहा है। कोई भी पोल लगाएंगे तो ये बताना चाहिए, लेकिन ये नहीं बता रहे। देखिए ओके, और यहीं पे इनमें चेक करेंगे, देखिए कंटिन्यूटी ये बताएगा। तो दोस्तों इसी तरीके से ये मल्टीमीटर से कंटिन्यूटी पे सेट करके इसको चेक किया जाता है। अब चलिए मैं आपको सीरीज बोर्ड से आपको चेक करके बता रहा हूँ। ओके तो देखिए 2 वायर सीरीज बोर्ड का है ये। ओके तो सीरीज बोर्ड में हम कैसे इसको चेक करेंगे सीरीज बोर्ड से, कि अगर इस पे जो सही वाला है ये अपना अच्छा वाला है, अगर इस पे टच करेंगे तो आपका ये लाइट जलेगा सीरीज बोर्ड का। देखिए जैसे ये जल रहा है ना, ये सटाएंगे तो लाइट जलेगा, हटा देंगे तो ये बंद होगा। ठीक है, उसी तरीके से इस पे टच करेंगे तो इसका लाइट जलेगा। ये देखिए, देख रहे, देखिए जल रहा है, हटा देने में बंद हो जा रहा है। देखिए जल रहा है, हटा देने के बाद बंद हो जा रहा है। और उसी तरीके से दोस्तों इस पे अगर हम करेंगे तो ये जलेगा ही नहीं। देखिए ओके, देख रहे हैं नहीं जल रहा है ना। तो दोस्तों इसी तरीके से इसको चेक किया जाता है। ठीक है, ये इजीली तरीके से आपको पता चल जाएगा अगर आपके पास मल्टीमीटर हो। अगर नहीं भी हो तो सीरीज बोर्ड से आप इसको चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही इसको चेक किया जाता है। आप आशा है कि आप अच्छे से समझ गए होंगे कि कैसे हमने आपको अच्छे तरीके से, कितने अच्छे तरीके से आपको बताया दोस्तों। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मैसेज करें, ताकि अगर आपका कोई डाउट हो तो मैं उसको प्रॉब्लम का जो सॉल्व कर सकूं दोस्तों। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में। तो थैंक यू फॉर वाचिंग। अगर मेरे इस चैनल पे दोस्तों नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं इसी तरीके से वीडियो लाता रहता हूँ अपने चैनल पे। जितना भी इलेक्ट्रिकल टूल्स होता है उसका रिपेयरिंग का भी वीडियो मेरे इस चैनल पे आपको मिलेगा। तो चलिए अब वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं।